हमारे पास है HP का लैपटॉप जो कचरे की तरह बहुत स्लो वर्क कर रहा था, तो हमको बनाना था इसको खरगोश की तरह फास्ट। खरगोश की तरह फास्ट करने के लिए इसको फटाफट ओपन करते हैं। इसमें एसएसडी नहीं थी, बड़े खतरनाक लोग हैं। तो स्लो तो वर्क करेगा ना भाई साहब। तो अभी फिर इसकी सफाई करते हैं, बहुत ज़्यादा मिट्टी भरी पड़ी थी। तो फिर वो क्लीन करने के बाद इसकी हार्ड डिस्क को निकालते हैं बाहर। इसमें बहुत ज़्यादा डेटा था कस्टमर का, तो हमने इसको हाथ से बाहर निकाले। 2 से 5 GB एसएसडी ले ली। अब इसको फटाफट से अपने लैपटॉप में इंस्टॉल करते हैं। इंस्टॉलेशन हो चुका है। इंस्टॉलेशन होने के बाद इसका जो ऊपर का फ्लैप इसको बंद कर देते हैं। अब इसको थोड़ के ऑन करते हैं। ऑन करने पर इस पर डिस्प्ले आ चुका था। अब फटाफट से विंडो इंस्टॉल करते हैं। विंडो इंस्टॉलेशन लगा दिया हमने। अब इसका पार्टीशन भी आ चुका है। और फाइनली इसमें विंडो इंस्टॉल भी हो चुकी है। तो इसका जो कॉन्फ़िगरेशन वो देखते हैं। इसमें i3 7 जनरेशन 8 GB रैम, विंडो 10। वीडियो चलेगी लाइक